पढ़ाई तो ठीक है। शुरू करें। देखिए, अभी कुछ दिन पहले 25 मार्च 2011 को जो कम्युनिकेशन वित्त मंत्रालय की तरफ से भेजा गया था प्रधानमंत्री जी के यहाँ, वो आपके सामने समाचार पत्रों में आ चुका है। उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी वो ये थी कि वित्त मंत्री जी के उस ड्राफ्ट में ये लिखा हुआ था कि अगर तत्कालीन वित्त मंत्री, उस समय के वित्त मंत्री श्री चिदंबरम जी, अगर वो अपनी बात पर अड़े रहते, इफ वुड हैव स्टक टू दैट ओपिनियन, तो फिर ये घोटाला रुक सकता था। ये बात कही गई थी उसमें, और उसको लेकर के देश भर में काफ़ी चिंताएं हुई कि ये क्या बात है। वित्त मंत्री स्वयं कह रहे हैं कि उस समय के वित्त मंत्री ने अपने स्टैंड को बदल दिया या उस पर वो अड़े नहीं रहे, इसके कारण से ये लॉस हो गया, वरना ये रुक सकता था। और फिर उसके बाद बहुत सा नाटक हुआ, उनसे मिले, प्रधानमंत्री जी से मिले, कांग्रेस अध्यक्षा से मिले। अब उसके बाद एक और डॉक्यूमेंट सामने आया, वो भी वित्त मंत्रालय की तरफ से गया और वो 26/9 को गया, 26 सितंबर, कम्युनिकेशन डेटेड 25 मार्च 2011 सेंट बाय DA टू PMO ऑन 2G स्पेक्ट्रम। दिस इज़ इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द करंट कंट्रोवर्सी अबाउट अ कम्युनिकेशन डेटेड 25 मार्च 2011 Annexure 1, sent by the DEA to the PMO, enclosing a note on 2G spectrum, a copy of which has been obtained by an RTI activist, Mr. Vivek Garg, from the PMO. Shri Subramanyam Swami has produced this note before the Honorable Supreme Court, which it is understood has taken on record. Isme wo kehte hain aage ki ये जो नोट हमारा था, जो PMO के यहाँ फाइनेंस मिनिस्ट्री से गया था, वो कहते हैं वो मॉडिफाई किया आप ही के दफ्तर ने, दैट वाज मॉडिफाइड बाय योर ऑफिस। और वो ऐसा है कि PMO के यहाँ से ड्राफ्ट MOF रेस्पॉन्स ऑन 2G इश्यूज From Govind Mohan to some Mr. Prabhat. Dear Prabhat, the note sent by you has been modified substantially. As asked by DG, I am mailing you the modified version as attachment. The modifications have been made, keeping in mind that the facts need to be elaborated more extensively. Interpretations which are consistent with the pan government response need to be juxtaposed suitably, and reconciliation
to the extent possible, attempted with the past DEA positions and the positions being adopted now. The latter two additions are shaded in green for clear demarcation. जो modification है वो उसको उन्होंने green color में कर दिया. तो इसमें आप इनका जो एक हमारे फाइनेंस मिनिस्टर इसमें लिखते हैं कि इन रिप्लाई जॉइंट सेक्रेटरी कैबिनेट सेक्रेटरिएट वाया एन ईमेल व्हिच आई एम कोटिंग व्हिच आई हैव कोटेड मार्च 18 2011 रोट एज फॉलोज The latter two editions are shaded in green for clear demarcation, etc. The modified version of the note contained 32 paragraphs, of which 18 paragraphs were highlighted in green color. It was in para 18 of this revised note that the following sentence appeared in green highlight, that is the modified version. Kya? Finally, It is also clear that had MOF, that is the then MOF, expressed a contrary view, the issue of charging the 120 operators who had got LOIs in January 2008 for the startup spectrum of 4.4 megahertz could have been explored further, invoking clauses 5.1 and 43.54 of the US license. Which inter alia provide for any license condition, procedure of allocation of spectrum and or quantum of spectrum to be modified by the licensor at any time without assigning any reason. This sentence, after consultations with the cabinet secretariat in PMO, got revised and appeared in paragraph 17 of the note sent to PMO on March 25th. जो इसमें 18 में है वही इनके 17 में एग्जैक्टली एक ही फर्क है. देयर मॉडिफाइड वर्शन क्या है, देयर वॉज ए वे आउट ऑफ इनवोक आउट बाई इनवोकिंग क्लॉज 5.1 ऑफ द यूएस लाइसेंस, दे हैव ओमिटेड वेरी केयरफुली 43.54 विच इंटर एलिया प्रोवाइड फॉर मॉडिफिकेशन एट एनी टाइम द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ द लाइसेंस. If in the opinion of the licensor it is necessary or expedient to do so in public interest or in the interest of the security of state or for the proper conduct of the telegraphs, DOT could have invoked this clause for cancelling licenses in case MOF had stuck to the stand of auctioning the 4.4 megahertz. तो ये प्रणव बाबू का अकेले का नहीं है, तो पूरी एक्सरसाइज है, तमाम मिनिस्ट्रीज के साथ एक्सरसाइज हुई. मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस बैठी, लॉ बैठी, पीएमओ बैठा, कैबिनेट सेक्रेटरीट बैठा. और क्यों किया ये, कहते हैं ताकि जो पीएसी के सामने बयान हो रहे हैं सबके वो एक से हो, उसमें कोई किसी तरह की कंट्रोवर्सी ना आए, किसी तरह का कोई कंट्रडिक्शन ना आए. तो दे आर ओनली, जो कुछ हो रहा है सब इसलिए हो रहा है कि पीएससी हैड इंक्वायर्ड एंड गॉट अप टू द क्रक्स ऑफ द मैटर. और क्रक्स ऑफ द मैटर ये है कि द देन फाइनेंस मिनिस्टर मिस्टर चिदंबरम डिड नॉट स्टिक टू हिज गन्स, डिड नॉट ऑब्जेक्ट, डिड नॉट स्टैंड अप टू द ओकेजन एंड अलाउड दिस टू हैपन. फिर देखिए 30th जनवरी को जो इन्होंने मीटिंग की है, सब पोस्ट स्कैम है. वो कहता है कि FM said that for now we are not seeking to revisit the current regimes for entry fee or for revenue share. जो हो गया उसको हम revisit नहीं कर रहे हैं. What does it mean? माने क्या है इसका? इसलिए जो बार बार ये बात कही जा रही है, ये असली में समझने की बात यही है कि किसी भी तौर से ये अब कोई नहीं कह सकता कि वित्त मंत्रालय, गृह मंत्रालय, लॉ मंत्रालय, कैबिनेट सेक्रेटेरिएट, पीएमओ, कोई भी इससे अछूता नहीं है. सबको जानकारी थी, सबने अपने अपने तरीके से बचने की कोशिश की है, मगर सभी उसमें शामिल हैं. कोई इससे इनकार नहीं कर सकता. अगर ये पीएमओ के यहाँ से अप्रूव हो के आया डॉक्यूमेंट,
तो पीएमओ या प्रधानमंत्री कैसे कह सकते हैं कि उनका विश्वास है चिदंबरम के ऊपर? अब यह सवाल उठता है कि उनका विश्वास किस पर है, चिदंबरम पर है या अपने कार्यालय पर है या वित्त मंत्री, वर्तमान वित्त मंत्री पर है, किस पर है? सलमान खुर्शीद साहब फरमा रहे हैं कि एक मामला जो कोर्ट में पड़ा हुआ है उसको पैरेलल नहीं चलना चाहिए। हम नहीं चला रहे भैया, आप ही चला रहे हो। ये नोट जो बने हैं ये हमने थोड़ी बनाए,